डूब चुके हैं सारे, हर चीज़ डूब चुकी है यहाँ पे जलालपुर में। अच्छा, ये शहर में एंटर होने लगे हैं। यहाँ से आगे भी मामला बहुत जैसे दरबार है या मस्जिद है, वो सामने दरबार है या कोई मस्जिद है। ये शहर में अब हम दाखिल हो रहे हैं। ये शहर में दाखिल हो रहे हैं।